निशा कबल युवपीढ़ी सक्रिय होउछि कफ सिरप बेपार। बलांगीर पुलिस हाथ में 3 जन कफ सिरप बेपारी सह 3,50,000 टंकार कफ सिरप जबत। विपुल परिमाण में 2टी ब्रांडर कफ सिरप जबत करने सह 3 जन कफ सिरप माफिया को धरिबारे सफल होइछि बलांगीर पुलिस। टाउन थाना रे अनुष्ठित एक सांबादिक सम्मेलन में एसडीपीओ प्रदीप साहू एने सूचना दैछन्ति। एसडीपीओ प्रदीप साहू को सूचना मुताबक बलांगीर सहर में सप्लाय हेबा पई कटकरू 2टी ब्रांडर प्राय 1190टी कफ सिरप बोतल एक बोलेरो जोगे आसुथला। पुलिस विश्वस्त सूत्ररू खबर पाइबा परे बोलेरो को पीछा करी बलांगीर सहर निकटस्थ होंडा शोरूम पाखरे बोलेरोटी को काबू करितला। आउ काबू करू करू पुलिस हाथ में आउ एक बाइक मध्य धरा पड़ितला। बोलेरो भितरु 2टी ब्रांडर पाखापाखि 1190 बोतल कफ सिरप को जबत करथिबा बेले घटना रे संपृक्त 3 जन अभियुक्तों को पुलिस गिरफ्त करछि। गिरफ्त 3 जन हेले बलांगीर सहरर बरपाली पड़ार रोहन जेना और कंधपाली पड़ार राजेंद्र बारिक एवं मंटू बारिक बोली जना पड़छि। जबत कफ सिरप रो अनुमानिक मूल्य 3,50,000 टंका हेबो बोली एसडीपीओ श्री साहू कहिसंती। आज दिन 11:30 पाखापाखि टाउन थाना गोटे इनफर्मेशन आसला कि ह्यूज क्वांटिटी कफ सिरप ट्रांसपोर्ट होची गोटे बोलेरो गाड़ी रे। तो से इनफर्मेशन आधार में आमर टाउन थाना गोटे टीम रे फॉर्मेशन होइकरी इमीडिएटली बरगढ़ संबलपुर जो रोड अच्छी से रोड रे जाई चेक करथिले। चेक कला बेलू गोटे अपाची गाड़ी जोटा कि से बोलेरो गाड़ी को पायलटिंग करी आसुथला से गाड़ीटा को डिटेन कराला। प्लस बोलेरो गाड़ीटा जो गाड़ी कफ सिरप थिला ताको डिटेन कराला आमर हिरोना शोरूम पाखापाखि से पाखे अटकाला। से 3 जन धरा पड़े। बाकी पुलिस चेकिंग देखिक से 7-8 जन जो मैंने अन्य मैंने थे से पाखर आब्सकन कर जाइए। बट आम 2टा पैकेट से कफ सिरप जो मोनो कफ एंड एस कफ 2टा ब्रांडर कफ सिरप प्राय 1190 बोतल से स्पॉट रू सीजर होइछि। आउ 3 जन आम आरेस्ट करूँ। गोटे टाउन थाना गोटे केस होइछि। केस नंबर 408 आज डेट रे होइछि। अंडर सेक्शन 21B एंड 29 NDPS एक्ट गोटे केस होइछि। से 3 जन होउछन्ति रोहन जेना बरपाली पड़ार राजेंद्र बारिक और मंटू बारिक ये कंधपाली पड़ार। बलांगीर मुना गौड़ रिपोर्ट NNS ओडिया।